सुनसान जगह पर एक नारियल का बीज आ गिरता है। वहां पर मिट्टी फटी हुई और पानी का नामो निशान नहीं था। तेज धूप के कारण बीज मुरझाने लगा। एक दिन वहां पर कबूतर आता है और रोज बीज पर पानी डालता है। धीरे धीरे वह पेड़ बड़ा होने लगता है। पेड़ पर बहुत सारे नारियल लगे हुए होते हैं। एक दिन बहुत भयानक आंधी आती है और पेड़ को नष्ट कर देती है। पेड़ जमीन पर गिर जाता है। वह सब देखकर कबूतर उदास हो जाता है। फिर वही टूटे हुए पेड़ से एक नया पौधा अंकुरित होता है और बहुत सारे नारियल आते हैं। फिर भी कबूतर रोने लगता है क्योंकि किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।